आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद पपीता निकलेगा या आम? जिनको लगता है इसके अंदर पपीता निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर आम है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं वहां के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। अरे दोस्तों, ये तो पपीता था जिसका जवाब सहित 2